दोस्तों तो ज्ञानोदय कोचिंग सेंटर में फिर से स्वागत है। आज हम आप लोग को बताएंगे आपको जो वीडियो जो नेक्स्ट होगा तो देख लीजिएगा, क्योंकि उसको की जितना भी कीबोर्ड के बारे में बटन के बारे में वो बताया है, तो वो देखने के बाद आज डिस्प्ले पे देखिएगा, वो वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि वो वीडियो देख लीजिएगा तो इसमें आसानी से आप काम कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो देख के और ये वीडियो जो बना रहे हैं अगर अच्छा लगेगा इस तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि बिहार बेल्ट्रॉन में जो है टाइपिंग टेस्ट लेता है, तो जानते हैं जो वहां पे रिमेंटन पे जो लेता है तो उस पर लेता है, तो रिमेंटन पे लेता है तो किस तरह से हिंदी टाइपिंग टेस्ट ले, क्योंकि इसमें आज हम बात करेंगे हिंदी टाइपिंग टेस्ट पे जो है बिहार बोर्ड में बिहार बेल्ट्रॉन में सिलेक्शन होता है। तो देखिए लाइन मेरे वीडियो पे जो है बने हुए रहिए, देखिए किस तरह से टाइप होता है। देखते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ऊपर में लिखा हुआ रहता है, लिखा इतिहास गवाह है कि, देखिए इस तरह से हम टाइपिंग करेंगे, ठीक है, करते रहिएगा। यहाँ Alt+6 दबाइएगा, इंग्लिश में आ जाएगा, अपना जो है आसानी से लिख सकते हैं। देखिए इस तरह से लिख सकते हैं। दोस्तों इस तरह से हम क्या करेंगे, हिंदी में टाइपिंग करेंगे। ध्यान दीजिएगा ये वीडियो पे पूरा बारीकी ढंग से। जिस जैसे जैसे हम जो है टाइप करेंगे वैसे से जो है आपको ये बढ़ते जाएगा। इस तरह से वीडियो में क्या करेंगे, हम लोग टाइप करेंगे। दोस्तों ये वीडियो के आप जो है देखिएगा, और वीडियो इसको विस्तार रूप से देखना है तो लाइक और सब्सक्राइब दोस्तों को शेयर कीजिएगा, क्योंकि लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो जो है आपको समय पे जो है मिलता रहे। तो इस पे देखने के बाद जो है सो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, दिखाएंगे। दोस्तों इस वीडियो में बात किए थे जो किस तरह से टाइप करें हम, मतलब बटन को किस तरह से ध्यान देंगे। तो बटन के ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पे कीबोर्ड पे टाइपिंग टेस्ट पे लिख दिया ASDF है, सेमी कॉलम LKJ। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो है आपका जो है से ये सेमी कॉलम है, ये सेमी कॉलम है LKJ, ठीक है, और उसके बाद LKJ, ठीक है। चार चार उंगली जो है इससे इस पे आ जाएगा, या देखिए JKL, ये चार उंगली देख रहिएगा, बैक स्पेस, फिर चार उंगली जो है इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा आपका जो है बटन पे ध्यान देंगे ASTFA, ठीक है, अंगूठा जो है बैक स्पेस पे रहेगा। देखिए किस तरह से करते हैं। इस दोस्तों देखिए किस तरह से हम लोग करते हैं, पकड़ बनाते हैं। जो फर्स्ट रो का अगर जैसी ध्यान में आ जाएगा ASTFA सेमी कॉलम JKL में A, इस तरह से हम लोग टाइपिंग करेंगे। इस तरह से हम लोग करेंगे। स्लोली स्लोली करके बता रहे हैं, क्योंकि आप लोग समझने के लिए, ये ना समझिए स्लो है, हम लोग को 40 से 45 की स्पीड है।